रानी के पास दो शेर थे, एक काला शेर और एक सफेद शेर। काला शेर रोज सुबह जल्दी उठकर खेत में मेहनत करता और सब्जियां उगाता। वो घर में पूरे दिन शीशे के सामने खड़ा होकर अपने सिक्स पैक्स दिखाने की एक्टिंग करता और मौका मिलते ही शराब पीकर सो जाता। फिर भी हर शाम चालाकी से अपने शरीर पर थोड़ी मिट्टी लगाकर रानी के सामने आकर खड़ा होता। रानी को लगता है कि घर का सारा काम सफेद शेर करता है, इसलिए वो उसी को सबसे ज्यादा प्यार करती, उसे नहलाती और अच्छे से खाना खिलाती। इधर मासूम काला शेर बिना शिकायत किए रोज धूप में सब्जियां बेचने बाजार जाता और घर के लिए पैसे कमाता। फिर एक दिन रानी बाजार गई थी। इस मौके का फायदा उठाकर सफेद शेर ने रानी का घर ही बेच दिया और सारे पैसे लेकर भाग गया। शाम को जब रानी लौटी तो उसे अपने ही घर से धक्के मारकर निकाल दिया गया। तभी अचानक काला शेर आया। उसने अपनी मेहनत से कमाए पैसों से वही घर 4 गुना दाम में खरीद लिया। रानी ये सब देखकर रोने लगी, क्योंकि उसने काले शेर को गलत समझा। काला शेर रानी का महल वापस खरीद लेता है। रानी के पास काला शेर आता है। रानी काले शेर को देखकर रानी काले शेर से हाथ जोड़ के माफी मांगती है। शेर रानी का हाथ पकड़ लेता है। रानी और शेर वापस महल के अंदर चल जाते हैं। रानी शेर के पास बैठकर शेर को खाना परोसती है। रानी अपने हाथों से शेर को खाना खिलाती। रानी और शेर का प्यार बढ़ जाता है। रानी और शेर आंगन में बैठे हैं और महल की दीवारों पर लाइट चमक रही होती है। रानी शेर मिल के महल को सजाते हैं, फूलों से सजाते हैं। शेर फूल लेके आता है। रोज की तरह शेर खेत में काम करता है और रानी शेर के लिए पानी लेके आती है। और उधर गद्दार सफेद शेर जंगल में अकेला घूमता रहता है। सफेद शेर रानी के महल आ जाता है और रानी के पैरों में माफी के लिए गिड़गिड़ाता है। सफेद शेर को माफ नहीं करती। सफेद शेर महल की कक्ष से बाहर चला जाता है। गांव वाले सफेद शेर को देखकर मजाक उड़ाते हैं। रानी और काला शेर दोनों खेत में चले जाते हैं। दोनों मिलके काम करते हैं। शेर बच्चों को कहानी सुनाता है। रानी और शेर दोनों गाना गाते हैं। सफेद शेर बीमार हो जाता है। शाम ढल जाती है। रानी और शेर दरवाजे पे खड़े हैं। सफेद शेर कांपता हुआ नदी के पास गिर जाता है। रानी और काले शेर के सपने देखता है। सुबह होती है। बच्चे खेल रहे हैं। सफेद शेर की हालत खराब हो रही है। काला शेर बैठे हुए बात कर रहे हैं। साथ हैं। अगले दिन सफेद शेर को जंगली शेर घायल कर देते हैं। भूख के मारे शेर घास खाने लग जाता है। गांव वाले खेत में काम करने जा रहे हैं। बच्चे खेल खेलते दिखाई देते हैं। बच्चे बोलते हैं काला शेर हीरो है। रानी सबकी तारीफ करती है। शेर शांत बैठा है। गांव में चारों तरफ दीपक जल रहे हैं। सफेद शेर को उसकी गलती का पछतावा होता है। शेर कमजोर होता जा रहा है। नदी के किनारे बैठ जाता है। शेर की हड्डियां सूख रही हैं। उधर गांव वाले गीत गा खुशियां मना रहे हैं। रानी सबको मिठाइयां बांट रही हैं। गांव वाले झूला झूल रहे हैं। रानी शेर को नई कैंडीज खिला रही है। सफेद शेर सोचता है मैं भी सबके साथ होता। शेर को रानी और काले शेर की याद आ रही। गांव वाले हल चला रहे हैं। बच्चे खेल खेलते हैं। बच्चे गांव वाले गाना गा रहे हैं। मजाक मस्ती चल रही खेत में। अच्छी फसल आने की खुशी मनाते हैं। बाजार में चारों तरफ सजावट होती है। शेर और गांव वाले सब एक साथ बैठे हैं। उधर जंगल में दूर दूर तक सफेद शेर दिखाई नहीं देता। रानी बच्चे को पढ़ाई और खेत की जानकारी देती है। खेत में पक्षियों की आवाज गूंजती है। शेर बैठा हुआ सबको समझता है आगे क्या करना है। गांव वाले जैसे शेर बोलता है वैसे ही काम करते हैं। खेत के किनारे छोटी छोटी पानी की पुल बना देते हैं। माता जी की भक्ति करते हैं और भजन गाते हैं। शेर खेत में हल चलता है। सुबह की पहली किरण के साथ बच्चे रानी की बात मान के पढ़ने जाते हैं। काला शेर सुबह सबसे पहले हल चलता है। गाय वाले भी बैलगाड़ी लेके आते हैं।